फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दिल की बात विद प्रियंका यानी हमारे साथ। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। स्वास्तिक ने अपना नीचे गिर दिया। नो ना, ऐसे नहीं करते ना। हाय कर दो, हाय कर दो, नमस्ते कर दो, अच्छा राधे राधे कर दो। तो आज आप लोगों के साथ में एक ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जो कि ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, बाय गॉड मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, इतनी अच्छी रेमेडी है। आप लोग जरूर उसको यूज करना, जरूर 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 यूज करना। और मतलब जब आपको ना दवाई भी असर नहीं करेगी ना, वो आपको असर कर जाएगी। ये बात फैक्ट है। मेरे साथ ऐसा 2-3 बारी मैंने करके देखा है और सिर्फ एक बार यूज करने से इतना अच्छा असर होता है ना उसका कि मैं 101% कह रही हूँ। और वैसे भी इस सर्दी का मौसम है, जाता मौसम है, मतलब गर्मी आने वाली है मौसम, इस समय खांसी का दिक्कत बहुत ज्यादा हो जाती है। सॉरी यार, ये कैमरा हिल रहा है क्योंकि बार बार स्वास्तिक मुझे परेशान कर रहा है, बार बार हाथ मेरा हिला देता है। तो मैं आपको बता रही थी, हाँ, तो इस रेमेडी के लिए आपको कुछ नहीं चाहिए। घर के अंदर हर किसी के घर में लौंग होती है, हर किसी के घर में देसी घी होता है। तो जब आप मतलब चपाती बना रहे हैं या वैसे अगर नहीं भी बना रहे हैं, आप स्पेशली तवा आपको गर्म करना पड़ रहा है तो कर लीजिए, क्योंकि दवाई खरीदने से तो बहुत अच्छा है ना कि आपको सिर्फ एक लौंग हल्की सी क्या करना है, तवे के ऊपर, ये देखो ये नीचे जा रहा है, आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। तवे के ऊपर जरा सा ना घी डालना है, जरा सा, मतलब ऐसा नहीं आधा चम्मच या बिल्कुल बिल्कुल, मतलब मैं क्या बताऊं, चम्मच को ना घी के अंदर हल्का से ऐसे डिप करो, हल्का सा, और वही जब आप ऐसे लगा दोगे ना तो तवे के ऊपर इनफ हो जाता है लोग की लौंग के लिए। हमें सिर्फ लौंग को घी के अंदर डीप फ्राई नहीं करना है, बिल्कुल जरा सा ऐसे ऐसे बस भुनना सा है, ठीक है। वो बहुत कम घी के अंदर क्वांटिटी के अंदर होता है, बहुत कम। ध्यान रखना, घी ध्यान से लेना, क्योंकि जब मैंने फर्स्ट टाइम किया था मैंने लिया जरा सा था, बट एक्चुअल में वो बहुत ज्यादा निकल आया था, क्योंकि जैसे ही वो मेल्ट हुआ था तवे पे वो पूरा ऐसे फैल गया था, ठीक है। तो जरा सा घी लेना है, उसके बाद आपको उसमें लौंग हल्की सी बस ऐसे करना है सेकंड्स के लिए, बस वो मिनट में कलर वो ऐसे धुआं सा छोड़ देता है, आपको वो ले लेना है। इंस्टेंट आप मतलब कागज पे लेना है, क्योंकि नहीं वो बहुत गरम गरम होती है, हाथ जल जाएगा, जो कि मेरे साथ हुआ था। उसके बाद आराम से आप एक लौंग अपने मुंह में डाल लीजिए और उसको अच्छे से मुंह में रखिए और चबा लीजिए। चबा सकते हैं तो मैं तो एकदम से नहीं चबा पाती, तो मैं मुंह में रखती हूँ और नॉर्मल जैसे थोड़ा थोड़ा बाइट लेती रहती हूँ और उसको पूरा फिनिश कर लेती हूँ। ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, बाय गॉड मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, इतनी अच्छी ये रेमेडी है, इतनी अच्छी है ना कि आपकी खांसी बिल्कुल छू मंतर हो जाती है। एक बारी का मैं किस्सा बताती हूँ। एक्चुअली इसने क्या किया, दवाई है ये इसकी, क्योंकि स्वास्थ्य को कोल्ड हो रहा है, ठीक है, इसने नीचे फेंक दिया। ये देखो, अब ये देखो जमीन पे देखो क्या किया है, बता रहा है मैंने ये किया। ये क्या किया है, ऐसे करते हैं नोना, ऐसे करते हैं यार। ये देख लो, ये रीजन है मेरा वीडियो ना बना पाने का। और मैं इस समय पता है रात के 10 बजे मैं वीडियो बनेगा, चल कोई बात नहीं, अभी सो नहीं रहा तो चल ये जो इतनी अच्छी रेमेडी है इसको मैं आप लोगों को बता देती हूँ, ताकि किसी के अगर जो मेरी मतलब अब यूट्यूब सही हो जाए। बट इसने देख लो कैसे कर दिया। चलो यार, आपसे नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगी। अगर आपको मेरी ये रेमेडी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वास्तिक बाय कर दो, अच्छा बाय कर दो, बाय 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 कर दो, बाय बाय कर दो, अब बाय फ्लैंकिस बाय फ्रेंड्स। गंदी बच्ची है, टाटा कर दो, टाटा।